कैसी हैं आप सब? इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस आज मैं बनाने जा रही हूँ लस्सी। बस गर्मी थोड़ी ज़्यादा पड़ने लगी है तो थोड़ा ठंडा ठंडा पीने का बहुत मन करता है। तो गर्मी में तो लस्सी का मज़ा ही अलग है। तो चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ अपनी लस्सी बनाना। यहाँ पे मैंने लिया है दही, जो हमारा जा रहा है मिक्सर जार में। और ये हमारी शुगर हमारी वही टेस्ट के अकॉर्डिंग रहेगी। ये हमारे हैं आइस क्यूब, कुछ आइस क्यूब हैं जो डालेंगे इसमें। देखिए हमारी लस्सी कुछ इस तरह से हो चुकी है। तो ये लस्सी मैं बनाने जा रही हूँ ड्राई फ्रूट लस्सी। आप इसमें ये मेरे ग्लास है, फेवरेट ग्लास, ये मेरे भाई ने भेजे थे दुबई से, तो बहुत पसंद है मुझे ये। तो इन ग्लासों में जा रही है आइस क्यूब हमारी। आइस क्यूब में आ रही है हमारी लस्सी कैसी होगी, और जब तक लस्सी ठंडी नहीं होगी तो मज़ा नहीं आएगा पीने में। गाइस ये जो मैंने दही लिया था इसमें मैंने थोड़ा सा भी पानी नहीं डाला है। पानी डालने से हमारी लस्सी जो है वो बहुत पतली हो जाएगी, जिसका टेस्ट अच्छा नहीं आता है। तो ये हमारी दूध पर की मलाई जो हमारी लस्सी की समझ लीजिए एक जान बोली जाती है, जिसे लस्सी में डाल दो तो अलग ही मज़ा आ जाता है लस्सी का। तो ये फ्रिज में रखी थी तो थोड़ी सी जम गई है। तो ये जो है अभी इसमें जा रही है। तो बहुत मज़ा आता है लस्सी में जब मलाई आती है मुँह में। तो ये है हमारी ड्राई फ्रूट, जो मैंने बोला था कि ड्राई फ्रूट्स लस्सी है, तो वो भी मैं इसे सजाने जा रही हूँ। ये मलाई के ऊपर ही सजाऊंगी क्योंकि जो है फिर नीचे चले जाएंगे। ऐसे स्पून से उठा उठा के खाने में बहुत मज़ा आता है। ये ड्राई फ्रूट्स हमारे कुछ इस तरह से देखिए। ये तो देखने में बहुत यम्मी लग रही है और मुझे बहुत मन कर रहा है पीने का। अभी तो टाइम नहीं हुआ है रोज़े का, मतलब रोज़ा खुलने का, तो अभी सब्र करना पड़ेगा। तो गाइस देखिए हमारी लस्सी रेडी हो चुकी है, जो बहुत ही यम्मी दिख रही है, आप देख सकते हैं। वाह बहुत ही अच्छी लग रही है। मेरा तो मन कर रहा है इसे पीने का। मैं रोज़े से हूँ। चलिए गाइस फिर मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय। और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों को लस्सी कैसी लगी। तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़। वीडियो को लाइक करिए।